सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, कुकुर खांसी एक संक्रामक रोग है। एक बालक के होने पर संपर्क में आने वाले अन्य बालक को भी यह हो जाता है। दोस्तों, यह खांसी 2 वर्ष से 15 वर्ष तक के उम्र वालों को होती है। इस खांसी को कुकुर खांसी या हुपिंग कफ या फिर काली खांसी भी बोलते हैं। दोस्तों, इस खांसी में पहले हल्का सा बुखार रहता है, खांसी धीरे धीरे बढ़ती जाती है, दिन रात बार बार खांसी आती रहती है और खांसी आधे से 1 मिनट तक चलती है। दोस्तों, इस खांसी में दम घुटने सा लगता है, आंखें लाल हो जाती हैं और खांसते खांसते उल्टी भी हो जाती है। दोस्तों, खांसने में हुप जैसी आवाज आती है, इसलिए इसे हुपिंग कफ भी कहते हैं। दोस्तों, यह बच्चों के लिए बहुत ही कष्टदायक और दीर्घकालीन रोग है। इसे ठीक होने में 4 से 6 सप्ताह लग जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको कुकुर खांसी यानी कि हुपिंग कफ को दूर करने का रामबाण घरेलू नुस्खा बता देता हूँ। लेकिन दोस्तों, नुस्खे को बताने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल के बेल आइकन को भी दबा दीजिए। सरल घरेलू नुस्खे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है दोस्तों। सब्सक्राइब करने से और बगल के बेल आइकन को दबाने से आप हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने लिया है 5 बादाम। ये 5 बादाम है। आपको ऐसे 5 बादाम ले लेना है और इसे शाम को या रात में भिगो देना है। दोस्तों, सुबह होने पर आपको इन 5 बादाम को छील लेना है। छीलने के बाद आपको इसमें 1 कली लहसुन की ऐसे मिला लेना है और दोस्तों, आपको इसमें करीब 1 चम्मच, दोस्तों ये मिश्री है, आपको ये मिश्री इसमें करीब 1 चम्मच मिला लेना है। 1 चम्मच दोस्तों आपको मिश्री मिलाने के बाद इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, आपको इसे पीस लेना है और इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। अब दोस्तों आप इसे रोगी को खिला दें। 2 से 3 दिन में कुकुर खांसी यानी कि काली खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, बच्चों को लहसुन की माला पहनाना व इसके तेल की मालिश भी लाभदायक होती है। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर नुस्खा है कुकुर खांसी यानी कि वूपिंग कफ को दूर करने के लिए। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, आप इस नुस्खे का प्रयोग जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ। लौंग को आग में भूनकर शहद में मिलाकर चाटने से भी कुकुर खांसी या काली खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही नए नए घरेलू नुस्खे लेकर के आता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलता हूँ मैं आपसे कल एक और नए घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।